एक आदमी और उसकी पत्नी सुबह 3 बजे उठे क्योंकि कोई जोर जोर से दरवाजा खटखटा रहा था। आदमी उठा और दरवाजा खोला तो क्या देखता है कि सामने बारिश में खड़ा एक आदमी था जिसने पूरी तरह शराब पी रखी थी और वो पूरी तरह नशे में था। वो बोल रहा था धक्का लगाने के लिए। पति ने मना कर दिया और कहा, रात के 3 बज रहे हैं और पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हो तुम लोग, और जोर से उसके मुंह पर दरवाजा बंद कर देता है। पत्नी ने पूछा, कौन था? तो बोला, कोई शराब पिया हुआ आदमी था, धक्का लगाने के लिए बोल रहा था। पति ने ऐसा पत्नी को कहा। फिर पत्नी ने पूछा, क्या तुमने उसकी मदद की? नहीं, मैंने मदद नहीं करी। रात के 3 बज रहे हैं, अंधेरा है और बारिश भी बहुत हो रही है। पति ने ऐसा कहा और कहा, इसलिए मैंने मदद नहीं की। अच्छा। फिर पत्नी बोलती है, क्या तुम्हें याद है 4 महीने पहले जब हम मुसीबत में पड़ गए थे, तब 2 लोगों ने हमारी मदद की थी। मैं सोचती हूँ कि तुम्हें उसकी मदद करनी चाहिए थी। तुम जानते हो भगवान हम पर प्रसन्न होंगे। पत्नी की बात सुनकर पति इमोशनल हो जाता है और तैयार होकर बाहर बारिश में आ जाता है। बाहर आकर उसने पुकारा, हेलो, क्या तुम अभी भी यहीं हो क्या? और उधर से आवाज आती है, हाँ मैं अभी यही हूँ। क्या तुम्हें अभी भी धक्का चाहिए? पत्नी ने पूछा। पति ने पूछा, बिल्कुल चाहिए जनाब। उधर से आवाज आती है, तुम कहाँ पर हो? तुम अंधेरे में मुझे दिख नहीं रहे हो, मैं देख नहीं पा रहा हूँ, तुम कहाँ पर हो? पति ने ऐसा कहा, मैं यहाँ बगीचे में झूल रहा हूँ। उस आदमी ने ऐसा कहा। अब पति ने उस आदमी को किस तरह से धक्के लगाए होंगे ये आप कमेंट में बता दें दोस्तों। और हाँ, इसी तरह हंसते रहिए और ज़िंदगी का आनंद लीजिए। आशा करता हूँ कि यह कहानी आपको अच्छी लगी होगी। आप चाहते हो कि आपको इससे बेहतर कहानियाँ मिले तो आप बिल्कुल सही जगह पर हो दोस्तों। फाइनली अपना अमूल्य समय देने के लिए आपका दिल से शुक्रिया। और हाँ दोस्तों, अगर आपको कहानी अच्छी लगी हो तो एक बार कमेंट अवश्य करें और मिलते हैं अगली कहानी में दोस्तों। बाय बाय दोस्तों, धन्यवाद।